हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। शुतुरमुर्ग की आंखें उसके दिमाग से ज्यादा बड़ी होती है। शुतुरमुर्ग के दौड़ने की गति 60 से 70 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। मादा शुतुरमुर्ग एक वर्ष में 50 से लेकर 60 अंडे दे सकती है। शुतुरमुर्ग की आंखें 2 इंच तक लंबी और मोटी होती है। धरती पर रहने वाले किसी भी अन्य जीव की आंखें इतनी बड़ी नहीं होती। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।